कलर नेम। हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का हमारे नए वीडियो में। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में आप सभी को पढ़ाएंगे ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल और इन कलर से कलर करेंगे। तो प्यारे बच्चों, आप सब वीडियो को पूरा देखना। सबसे पहले जान लीजिए आप सब कलर नेम। रेड कलर, रेड कलर। येलो कलर, येलो कलर। पिंक कलर, पिंक कलर। ब्लू कलर, ब्लू कलर। ब्लैक कलर, ब्लैक कलर। ये है ग्रीन कलर, ग्रीन कलर। आज पढ़ते हैं बच्चों ए फॉर एप्पल। ये है रेड कलर, रेड कलर। ए ए फॉर एप्पल। एप्पल मीन्स होता है सेब। येलो कलर, येलो कलर। बी बी फॉर होता है बच्चों बॉल। बॉल मीन्स गेंद। पिंक कलर। सी पिंक कलर। सी सी फॉर कैट। कैट मीन्स होता है बिल्ली। ब्लू कलर। डी डी फॉर डॉग। डॉग मीन्स कुत्ता। ब्लैक कलर। ई ई फॉर एलिफेंट। एलिफेंट मीन्स हाथी। एलिफेंट मीन्स हाथी। ग्रीन कलर। या फॉर फिश। फिश मीन्स मछली। एक बार फिर से पढ़ते हैं बच्चों। ए ए फॉर एप्पल। बी बी फॉर बॉल। बॉल मीन्स गेंद। सी सी फॉर कैट। कैट मीन्स बिल्ली। डी डी फॉर डॉग। डॉग मीन्स कुत्ता। ई ई फॉर एलिफेंट। Yup, F for fish.